हे गाइस, दिस इज़ फ्यूचर मोबिलिटी। माय नेम इज रेस और आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं फोर्ड की तरफ से आने वाली नई F-150 लाइटनिंग पिकअप ट्रक के बारे में। अगर आप एक टेक्नोलॉजी एंड ऑटोमोटिव एंथुजियास्ट हो लाइक मी, यू शुड डेफिनेटली कंसिडर सब्सक्राइबिंग टू माय चैनल एंड ऑल्सो हिट दैट बेल आइकॉन so you'll get notified every time I post a new video. So this is your one-stop shop for all things EV. मेरे रिसेंट YouTube एनालिटिक्स से मुझे पता चला कि आप में से जितने लोग मेरे वीडियोस को देखते हैं उनमें से सिर्फ 7% लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया हुआ है। I mean, why you do this? अगर आपको मेरा काम अच्छा लगता है and you want to get weekly updates about the EV industry, consider subscribing to my channel. इससे मेरे चैनल को ग्रो होने में बहुत हेल्प मिलेगी और मैं ऐसा कंटेंट आपके लिए कंसिस्टेंटली ला पाऊँगा। तो आपका और टाइम वेस्ट नहीं करूँगा क्योंकि आज का वीडियो भी हमेशा की तरह बहुत ज़्यादा गर्मा गर्म और इन्फॉर्मेटिव होने वाला है। सो विदाउट वेस्टिंग एनी मोर ऑफ योर टाइम, लेट्स गेट ऑन विद द वीडियो। तो आज के वीडियो को शुरू करने से पहले मैं अमेरिका और वहाँ के लोगों के माइंडसेट के बारे में थोड़ा बात करना चाहता हूँ। अगर आप में से किसी को लग रहा है कि ये थोड़ा इरेलेवेंट या ऑफ टॉपिक है तो उन व्यूअर्स के लिए मैं वीडियो में एक टाइम स्टैम्प डाल दूंगा। तो अभी स्क्रीन पर दिख रहे टाइम स्टैम्प पर जाकर आप आगे का वीडियो देख सकते हैं। बट मुझे ऐसा लगता है कि अमेरिकन कल्चर में पिकअप ट्रक्स इतनी अहमियत क्यों रखते हैं, इस बात को समझने के लिए हमें पहले अमेरिकन कल्चर को समझना ज़रूरी है। बिकॉज इंडियन ऑटो मार्केट में पिकअप ट्रक्स की जगह सिर्फ कमर्शियल और इंडस्ट्रियल एप्लीकेशंस तक ही सीमित है। हाँ, ये सच है कि पिछले कुछ सालों में इंडिया में भी इसूजू वी-क्रॉस और टाटा जेनॉन जैसे प्रोडक्ट्स इंट्रोड्यूस हुए हैं और वो डिसेंट नंबर्स में बिक भी रहे हैं, लेकिन उसके अलावा लग्जरी पिकअप सेगमेंट में हमें उतना कंपटीशन देखने को नहीं मिला है। इसलिए हम थोड़ा ब्रीफ में अमेरिकन पिकअप कल्चर के बारे में बात करने वाले। आई ट्राई माई बेस्ट टू कीप दिस एज शॉर्ट एज पॉसिबल क्योंकि आज का वीडियो फोर्ड F-150 के बारे में होने वाला है एंड विल गेट टू दैट इन अ मोमेंट। तो USA, जिसे दुनिया की वन ऑफ द सुपर पावर कहा जाता है, इज़ वन ऑफ इफ़ नॉट द मोस्ट एडवांस कंट्री इन द वर्ल्ड। और जो कंट्री फाइनेंशियली एडवांस्ड होती है वहाँ पे हमेशा पर कैपिटा इनकम ज़्यादा होता है। अब जिन लोगों को पर कैपिटा इनकम क्या होता है ये नहीं पता, उनको मैं थोड़ा आसान भाषा में बता देता हूँ। पर कैपिटा इनकम इज़ बेसिकली टोटल एनुअल रेवेन्यू ऑफ एनी कंट्री डिवाइडेड बाय इट्स पॉपुलेशन। यानी इससे हमें मोटा मोटी तौर पर ये पता लग सकता है कि वहाँ पर हर इंडिविजुअल कितना कमाता है। इट्स नॉट कम्प्लीटली एक्यूरेट, लेकिन सिर्फ अंदाज़ा लगाने के लिए हम इस प्रमाण का इस्तेमाल करते हैं। तो US का भी पर कैपिटा इनकम इंडिया के कंपैरिजन में ज़्यादा है और उस वजह से वहाँ के लोगों को बेसिक एमिनिटीज़ को खरीदना थोड़ा इजी हो जाता है और इसी वजह से वहाँ के लोग ज़्यादा महंगी गाड़ियाँ अफोर्ड कर पाते हैं। लेकिन अगर हम यूरोपियन देशों से कंपेयर करें तो US के लोग SUVs और पिकअप ट्रक्स लेना ज़्यादा प्रेफर करते हैं। हाँ, तो इसका मतलब ऐसा नहीं है कि वहाँ लोग स्पोर्ट्स कार्स या परफॉर्मेंस व्हीकल्स नहीं खरीदते, लेकिन वो ज़्यादातर अर्बन और ज़्यादा एडवांस्ड इंफ्रास्ट्रक्चर वाले प्लेसेस में ही देखी जाती है। और जो बाकी कंट्री साइड और आउटस्कर्ट्स में रहने वाली पॉपुलेशन है वो लोग वहाँ के रोड्स और ड्राइविंग एनवायरनमेंट को देखकर SUVs और पिकअप ट्रक्स को लेना पसंद करते हैं। अब USA में पिकअप ट्रक्स का कल्चर काफ़ी दशकों से डीपली इनहेरिटेड है और अमेरिकन्स ऐसी गाड़ियों की तरफ एक स्टेटस सिंबल की तरह देखते हैं। इसी वजह से US में आपको ऑलमोस्ट सारे ब्रांड्स की तरफ से पिकअप ट्रक्स और SUVs का लाइनअप देखने को मिलता है। अमेरिकन ब्रांड्स लाइक फोर्ड, शेवरोले, डॉज, GMC, रैम और कुछ नॉन अमेरिकन ब्रांड्स लाइक टोयोटा, होंडा, निसान, hyundai, ये सब ब्रांड्स उनके लाइनअप में पिकअप ट्रक्स और SUVs को ऑफर करते हैं। अब इस सब में फोर्ड कहाँ स्टैंड करता है ये जानना बहुत इम्पोर्टेंट है बिकॉज इट इज़ द लार्जेस्ट SUV मेकर इन USA और उनका F-150 लाइनअप सबसे ज़्यादा वॉल्यूम्स में बिकता है। एंड व्हेन आई से सबसे ज़्यादा, तो उसका मतलब ये नहीं कि सिर्फ फोर्ड कंपनी के व्हीकल्स में सबसे ज़्यादा, ओके। उसका मतलब ये है कि जितने पिकअप ट्रक्स USA में हर साल बेचे जाते हैं उनमें सबसे ज़्यादा बिकने वाला लाइनअप F-150 का है। जस्ट फॉर रेफरेंस,
2018 में फोर्ड ने 1.075 मिलियन F-150s को बेचा था, जिसमें स्टैंडर्ड F-150 और F-150 रैप्टर दोनों शामिल थे। तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि F-150 का क्रेज़ वहाँ पर कितना ज़्यादा है। अगर करंट जनरेशन की बात करें तो फोर्ड F-150 को लास्ट ईयर अपडेट किया गया था और उसमें 3 लीटर V6 और 3.5 लीटर V6 IC इंजन दिए गए थे, जिसमें से 3.5 लीटर इंजन के साथ हाइब्रिड का ऑप्शन भी दिया गया है एंड इट्स ऑलरेडी प्रूविंग टू बी अ ग्रेट प्रोडक्ट फॉर द कंपनी। तो अब आप सोचिए कि अगर ऐसी कोई कंपनी उनके ऑलरेडी फेमस प्रोडक्ट को इलेक्ट्रिक अवतार में लॉन्च कर दे तो लोग कितने ज़्यादा एक्साइट हो जाएंगे। और फोर्ड ने फाइनली वही किया है। आफ्टर डेवलपिंग दिस प्रोटोटाइप फॉर मोर देन 2 years और सो, फोर्ड ने उनके F-150 को इलेक्ट्रिक अवतार में उतार दिया है एंड इट्स नाउ नोन एज द फोर्ड F-150 लाइटनिंग। ये मॉनिकर एक्चुअली फोर्ड ने इससे पहले 1993 में यूज़ किया था और वो एक मिड साइज परफॉर्मेंस पिकअप ट्रक था। शायद इसी वजह से इस नए लाइनअप को लाइटनिंग नाम देना ज़्यादा सेंसिबल डिसीजन है इन माई पर्सनल ओपिनियन। सो इनफ विद द बैकग्राउंड स्टोरी, नाउ लेट्स टॉक अबाउट द इलेक्ट्रिक F-150 aka F-150 लाइटनिंग। सो लेट्स स्टार्ट विथ लुक्स। फोर्ड F-150 लाइटनिंग लुक्स और डायमेंशंस के मामले में काफ़ी हद तक उसके ICE सिबलिंग की तरह ही है, लेकिन उसमें कुछ एलिमेंट्स को चेंज कर दिया गया है, लाइक द LED हेडलाइट्स जो पूरे ग्रिल के ऊपर वाले हिस्से को कवर करती है और यहाँ क्रोम का इस्तेमाल नहीं किया गया है कंपेयर टू द ICE F-150 एंड द सेम गोज फॉर द टेल लाइट्स जहाँ एक पूरा LED स्ट्रिप यूज़ किया गया है एंड इट लुक्स काइंड ऑफ कूल। ये डिज़ाइन शायद अब हमें बहुत सारे पिकअप्स में देखने को मिलने वाला है बिकॉज रिवियन और हमर ने ऑलरेडी यही डिज़ाइन को यूज़ किया है एंड द F-150 लाइटनिंग इज़ ऑल्सो कैरिंग दैट थीम फॉरवर्ड। फोर्ड F-150 लाइटनिंग डबल कैब वेरिएंट में अवेलेबल है और पीछे लोडिंग बे दिया गया है विच इज़ केपेबल ऑफ कैरिंग अप टू 900 kgs और अगर टोइंग की बात करें तो इट कैन टो अप टू 4500 kgs, जिससे ट्रेलर्स या बोट लोडर्स को आसानी से टो किया जा सकता है। लेकिन F-150 लाइटनिंग इन एप्लीकेशंस को और भी स्मार्ट बना देता है। कैसे? इसमें दिए गए हैं ऑनबोर्ड स्केल्स, यानी गाड़ी के बेड में सामान रखकर उसका वेट स्मार्टफोन पर पता चल जाएगा और उस वेट के हिसाब से गाड़ी खुद डिसाइड करेगी उसे कितना पावर कंज्यूम करना चाहिए। उसके साथ ही इस गाड़ी के फ्रंट में मिलती है 400 लीटर्स ऑफ स्पेस विच इज़ बेसिकली लाइक द बूट स्पेस वी गेट इन सेडान्स, और इसमें लगेज, ग्रोसरीज या लिटरली कुछ भी रखा जा सकता है इवन इफ इट गेट्स द फ्रंट डर्टी, क्योंकि इस गाड़ी का फ्रंट वॉशेबल है तो इसे गंदा करने से यूजर्स बाद में वॉश भी कर सकते हैं। इस गाड़ी से कस्टमर्स 9.6 किलोवाट्स की पावर ड्रॉ कर सकते हैं टू रन एनी इक्विपमेंट्स, और उसके लिए गाड़ी में 11 पावर आउटलेट्स दिए गए हैं, नॉट 2, 3, 4, 5, ओके, 11 आउटलेट्स, जस्ट इनसेन। लेकिन इसका मतलब ये भी है कि कस्टमर्स अपने F-150 से अपने घर को भी पावर कर सकते हैं इन केस ऑफ पावर आउटेज सिचुएशंस। F-150 लाइटनिंग के इंटीरियर की बात करें तो उसके डैशबोर्ड पर मिलता है 12 इंच का डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर और 15.5 इंच का टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम, और इसमें मिलता है एक फीचर कॉल्ड प्रो ट्रेलर हिच असिस्ट, जिससे गाड़ी को ट्रेलर के साथ जोड़ने में गाड़ी के कैमराज से हेल्प मिलती है एंड इट्स इंटेलिजेंट रेंज also टेल्स यू द इंफॉर्मेशन रिलेटेड टू इट्स वेट, बैटरी परसेंटेज, और अगर कोई लॉन्ग रूट पे जा रहा है तो उसके लिए कौन से पब्लिक चार्जेस इजीली एक्सेसिबल है ये भी पता चल जाता है। इसका इंटीरियर लाइक एवरी अदर F-150 फ्रॉम फोर्ड बहुत ही प्रीमियम है और इलेक्ट्रिक होने की वजह से बहुत रूमी फील होता है। F-150 लाइटनिंग में हैंड्स फ्री स्मार्ट ड्राइविंग, जिसे फोर्ड ब्लू क्रूज ऐसा नाम दिया गया है, इज अ स्मार्ट फीचर दैट कैन हेल्प ड्राइवर्स when they are driving for long hours or doing some heavy hauling. F-150 लाइटनिंग के अंडर बॉडी में
स्किड प्लेट्स दिए गए हैं जो इसके बैटरी और मोटर्स को इंटैक्ट रखते हैं और उसकी बैटरीज को वाटरप्रूफ केसिंग में फिट किया जाता है विच इज सराउंडेड बाय क्रैश एब्जॉर्प्शन प्रोटेक्शन जिससे ओनर्स इस गाड़ी के साथ रगेड यूज के लिए हमेशा रेडी रह सकते हैं एंड इट हेल्प्स गेटिंग ओवर एनी काइंड ऑफ रोड मच ईजियर एंड हैसल फ्री। और अब हम F-150 लाइटनिंग के परफॉर्मेंस और रेंज के बारे में बात करते हैं। तो फोर्ड F-150 में यूज़ किया गया है ड्यूअल मोटर सेटअप विच मीन्स इट्स एन ऑल व्हील ड्राइव ऑल द टाइम एंड दिस ड्राइवट्रेन प्रोड्यूसेस 563 हॉर्स पावर एंड 1050 न्यूटन मीटर्स ऑफ टॉर्क। दैट इज अ लॉट ऑफ टॉर्क इवन फॉर अ व्हीकल ऑफ दिस साइज। ये गाड़ी 0 to 100 kmph का एक्सेलरेशन अचीव कर लेती है सिर्फ 4.4 सेकंड्स में। फोर्ड ने F-150 लाइटनिंग की बैटरी कैपेसिटी को रिवील नहीं किया है, लेकिन कुछ एक्सपर्ट्स अंदाज़ा लगा रहे हैं कि वो शायद 110 kWh से लेकर 125 kWh तक हो सकती है। इस गाड़ी का जो स्टैंडर्ड बेस वेरिएंट है उसमें 230 माइल्स या फिर 370 किलोमीटर्स और जो टॉप ऑफ द लाइन प्लैटिनम वेरिएंट है उसमें 300 माइल्स या फिर 483 किलोमीटर्स क्लेम्ड रेंज देखने को मिल रही है। इस गाड़ी को 15% से 80% तक चार्ज किया जा सकता है इन अबाउट 41 मिनट्स या फिर अराउंड 56 माइल्स या फिर 90 किलोमीटर्स की रेंज मिल सकती है सिर्फ 10 मिनट में यूजिंग 150 किलोवाट DC फास्ट चार्जर। एंड नाउ लेट्स टॉक अबाउट द प्राइसिंग। तो फोर्ड F-150 लाइटनिंग का बेस मॉडल शुरू होता है अराउंड $40,000 की प्राइस के साथ और जो टॉप ऑफ द लाइन प्लैटिनम वेरिएंट है वो शुरू होता है $70,000 से विथ एन एक्सटेंडेड रेंज पैक दैट कैन टेक दिस प्राइस अप टू $90,000। दैट इज़ अ वेरी ह्यूज प्राइस गैप एंड आई थिंक फोर्ड ने ये सिर्फ टेस्ला के साइबर ट्रक के साथ compete करने के लिए किया है। सो दे कुड टारगेट दैट सब 40,000 इलेक्ट्रिक पिकअप ट्रक मार्केट जो पहले टेस्ला एक्वायर करने की सोच रहा था, बट चूँकि टेस्ला का साइबर ट्रक आने में शायद और 1-1.5 साल लग जाएगा और इसी वजह से फोर्ड F-150 को एक एज मिल गया एंड नाउ फोर्ड विल श्योरली कैपिटलाइज ऑन दिस सिचुएशन। सो दैट्स इट फॉर दिस वीडियो। आपके इस गाड़ी के बारे में क्या ख्याल है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा देन ड्रॉप अ लाइक, शेयर दिस वीडियो विथ योर फ्रेंड्स एंड फैमिली। अगर मेरे वीडियोज़ या मेरे कंटेंट को लेकर आपके मन में कोई भी सजेशंस या कुछ सुझाव है यू कैन सिंपली राइट देम डाउन इन द कमेंट्स बिलो एंड इफ़ यू हैवंट ऑलरेडी प्लीज़ कंसिडर सब्सक्राइबिंग टू माई चैनल एंड ऑल्सो हिट दैट बेल आइकॉन so you will get notified every time I post a new video। तो अब आपसे विदा लेने का वक्त आ गया है। टेक वेरी गुड केयर ऑफ़ योरसेल्फ और मैं आपको मिलूँगा नेक्स्ट वीक एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए स्टे चार्ज्ड।